आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद कौन सा कलर निकलेगा, या येलो जिनको लगता है इसके अंदर कौन सा कलर निकलेगा? वो लोग लाइक करके कमेंट में के लिखें, और जिसको लगता है इसके अंदर ग्रीन निकलेगा वो सब्सक्राइब करके कमेंट में भी लिखें। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। वैसे दोस्तों, बड़े-बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन-कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों, ये तो ग्रीन निकला जिसका जवाब सही था। कमेंट कीजिए।